Hyundai Santa Fe ब्रेक पैड चेंजिंग 3.3 लीटर फॉरवर्ड। इसकी आज हो रही है, ब्रेक पैड चारों चेंज होगा इसका आज। पुराना ये है, सही ये भी ज़्यादा घसा नहीं है। एक बिना इंडिकेटर बनाना नहीं ये हार्ड हो गए हैं। चल एक तो मेन गलती क्या होती है ना, ये अभी चाइना का डाल दे। नहीं ये ओरिजिनल है, ये वाला ओरिजिनल, ये वाला चाइना। और पीछे जाएगा दबाओ। ये पत्ती भी नया डाल देना चाहिए। नहीं पत्तियां ओरिजिनल लगी हैं ना, ये थोड़ियां देसी जी 8 गड्डी दे डिस्क बड़ा है हैं क्या नहीं लगाओ और हुणी का भैन से पहला कहना सही है कि हैं क्या कट लगवाना है क्या कह रहा हो इसमें? आहो तो सही दिखता है। अभी वर्कशॉप में थी, आज चेंज कर दी है। अभी सुपरवाइजर बोलता है आज के नीट कट पूछ लेना उन्हें फोन करके। तो साथ में तो पीछे वाला भी छोड़ना पड़ा है। वो खोल देने ये बूट भी तो क्या है इसका इंजन कुछ ऐसा दिखता है, V6। क्या बोला